क्या आप जानते हैं कि जंगल की भीषण आग से फायर वर्वल या आग के टॉर्नेडो बन सकते हैं? जब आग बहुत तेजी से जलती है तो गर्म हवा ऊपर उठती है और ठंडी हवा उसकी जगह लेने के लिए तेजी से घूमती है। इस प्रक्रिया से एक घूमती हुई आग की लपट बन जाती है। ये फायर टॉर्नेडो 200 किलोमीटर प्रति घंटे तक की रफ्तार से घूम सकते हैं और कई किलोमीटर दूर तक आग फैला सकते हैं। 2020 में कैलिफोर्निया के जंगलों में ऐसे फायर टॉर्नेडो देखे गए थे जो बेहद खतरनाक साबित हुए। इनकी शक्ति और गति को देखकर समझ में आता है कि जंगल की आग केवल एक प्राकृतिक आपदा नहीं बल्कि एक खतरनाक शक्ति भी है।